Hello, welcome to Advancing Academy. We are playing limits right now, and this is part 18. I hope you have already listened from part 1 to part 17. So today we are going to discuss few more questions of the trigonometric function, rather inverse trigonometric function as well, for solving questions on limits. Try to understand how to deal with those trigonometric functions. Few questions will help you to understand how the functions can be resolved into different factors, and we can evaluate the limits accordingly. So what is the way in which we can deal with the inverse trigonometric function? Let me discuss first. So first of all, sine inverse x divided by x is equal to 1. This is one formula. And second formula is tan inverse x upon x is equal to 1, provided limit x tends to 0. Limit x tends to 0. Right? We have done this. Remember why it happened. Let me prove first how this is possible. We know that sine inverse x, extension of sine inverse x is what? Sine inverse x can be explained like x minus x, x plus x cube y. 6 plus 3 by 40, x to the power 5, like that. So if you take x common, or you can divide by x both the sides, the sine inverse x by x is equal to 1 plus x square by 6 plus 3 by 40, x to the power 4, like this. If I can take limit x tends to 0 both the sides, then sine inverse x by x is equal to limit x tends to 0, then what will happen? All these factors, 3 by 40 x to the power 4 and all these factors after 1 would be 0, because x tends to 0. So 1, limit x tends to 0, sine inverse x upon x is equal to 1. Right? Another one, similar way we can prove this. We know tan inverse x, expansion of tan inverse x is x minus x cube divided by 3 plus x to the power 5 by 5 minus x to the power 7 by 7, like this. So if I can write here tan inverse x whole divided by x, then what will happen? 1 minus x square by 3 plus x to the power 4 by 5 minus x to the power 6 by 7 plus term containing higher power of x. Now if I can take limit x tends to 0, tan inverse x by x, and limit x tends to 0 this side as well, then 1 minus g, this one, x square by 3 plus x 4 by 5 minus x 6 by 7 and so on. So what will happen? This all will be 0, and what will left? X tends to 0, tan inverse x by x is equal to 1. So this is the one which I have proved here. Now how you can use this all formulas, and how you can evaluate the limits on the basis of this. So let me discuss few questions. First question I am going to take on here is limit x tends to 0, tan inverse x upon under root 1 minus x square whole divided by x. We can deal such questions in two different ways. One in which we can assume, because of this x 0, this whole function is going to be 0, right? This fourth function is going to be 0. So I can write it in form of tan inverse x upon under root 1 minus x square. If such function would be in denominator, then that can be written as 0. Agar aisa hi function denominator mein likha jaye, to ye 0 ho jayega. Ye isse divide kiya, isi se hume kya karna padega? Multiply. Aur ye wala x yahan likh diya. Ye x se x kya ho gaya? Cancel. ये पूरा चीज क्या हो गया? 1. तो ये हो गया limit x tends to 0, 1 into 1 upon under root 1 minus x square, और x 0 होने से ये पूरा चीज क्या हो गया? 1. It can be also deal with the other way. Method 2 कैसे होगा? हम put कर लेते हैं x is equal to sin theta. Put कर सकते हैं? Put कर लिया x is equal to sin theta. When x is equal to sin theta, हमने put कर लिया, तो limit भी change हो जाएगा.
when x tends to 0, x 0 होगा तो थीटा कितना होना चाहिए, वो भी 0 होना चाहिए। तो ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन बदल के हो जाएगा थीटा टेंड्स टू 0 tan इनवर्स x के बदले sin थीटा अपॉन अंडर रूट 1 माइनस sin स्क्वायर थीटा, ये हो गया। अब नीचे x के बदले sin थीटा, तब ये हो जाएगा लिमिट थीटा टेंड्स टू 0 tan इनवर्स sin थीटा / cos थीटा, 1 माइनस sin स्क्वायर थीटा cos स्क्वायर थीटा, cos स्क्वायर थीटा रूट के बाहर आके cos थीटा अपॉन sin थीटा। अब इसको लिख सकते हैं लिमिट थीटा टेंड्स टू 0 tan इनवर्स tan थीटा डिवाइडेड बाय sin थीटा, एंड tan इनवर्स tan थीटा इज इक्वल टू क्या होता है, थीटा। तो थीटा अपॉन sin थीटा और ये क्या होता है 1। तो इस तरीके से हम इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, या तो हम इनवर्स के फंक्शन को पूरी तरह से सब्स्टिट्यूट कर दें, या फिर हम sin इनवर्स / x के फॉर्म में या tan इनवर्स / x के फॉर्म में उसे पहले रिजॉल्व करें और उसके बाद बाकी के टर्म्स को इवैल्यूएट कर दें। दोनों ही फॉर्मूला बहुत उपयोगी है, आप इस तरह के क्वेश्चन कर सकते हैं। लिखते हैं क्वेश्चन, लिमिट तीसरा क्वेश्चन लेते हैं, लिमिट x टेंड्स टू 1 माइनस रूट x अपॉन cos इनवर्स x का होल स्क्वायर। ये क्वेश्चन जरा देखिए क्या होता है और कैसे होगा। x टेंड्स टू 1, x के 1 होने से 1 माइनस 1 क्या हो जाएगा, स्क्वायर रूट ऑफ 1 इज 1, तो 1 माइनस 1 क्या हो जाएगा 0। और cos इनवर्स 1 क्या होता है, मानो बताओ cos इनवर्स 1 क्या होता है, 0, ठीक है। cos इनवर्स 1 क्या होता है, 0, तो ऊपर भी 0 नीचे भी 0, 0/0 के फॉर्म में है। आप सोच रहे हो कि हम एल हॉस्पिटल रूल क्यों नहीं लगा रहे, एल हॉस्पिटल रूल भी लगा सकते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि अभी इसको इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के कुछ और वैल्यूज पे और तरीकों पे बात करें और तरीका सीखें। एक तरीका तो है ही कि हम 0/0 के फॉर्म में इसे सॉल्व कर सकते हैं, दूसरे तरीकों पे बात करते हैं इसको कैसे लिखें, वही कर देते हैं। पुट cos इनवर्स x इज इक्वल टू थीटा, तो x इज इक्वल टू क्या हो गया, cos थीटा। व्हेन x टेंड्स टू 1 देन थीटा मस्ट टेंड्स टू 0, ये हो गया cos इनवर्स 1 क्या होता है 0। अब जहां-जहां ये है वहां-वहां क्या लिख सकते हैं, x के जगह पे cos थीटा, 1 माइनस रूट cos थीटा डिवाइडेड बाय थीटा का स्क्वायर। अब इसको रेशनलाइज कर देते हैं, लिमिट थीटा टेंड्स टू 0 1 माइनस cos थीटा अंडर रूट अपॉन थीटा स्क्वायर इनटू 1 प्लस रूट cos थीटा अपॉन 1 प्लस रूट cos थीटा, ऐसे कर दिया रेशनलाइज, क्या होगा जी, थीटा टेंड्स टू 0 1 माइनस cos थीटा अपॉन थीटा स्क्वायर इनटू यहां से क्या बच गया, 1 प्लस रूट cos थीटा, ये बच गया है ना, ये a माइनस b, a प्लस b क्या होता है, a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर। तो हमने लिख दिया a स्क्वायर का मतलब 1 का स्क्वायर और b स्क्वायर का मतलब रूट cos थीटा का होल स्क्वायर, तो बाहर आके cos थीटा हो गया। एक बार तो मानो क्या होगा, 1 माइनस cos 2 थीटा क्या होता है, 2 sin स्क्वायर थीटा होता है ना, तो यहां पे 2 थीटा होता है तो होता है 2 sin स्क्वायर थीटा, क्योंकि यहां थीटा है तो क्या हो जाएगा, 2 sin स्क्वायर थीटा / 2, 2 sin स्क्वायर थीटा / 2, और यहां पे थीटा स्क्वायर 1 अपॉन 1 प्लस अंडर रूट cos थीटा, ये भी एक फैक्टर बच गया। अब हम इसे लिख सकते हैं लिमिट थीटा टेंड्स टू 0 2 sin थीटा / 2 अपॉन थीटा / 2 का होल स्क्वायर अगर ये होता तो 1 हो जाता, बोलो, और ये थीटा स्क्वायर यहां लिख दिया, क्योंकि थीटा / 2 का होल स्क्वायर से हमने डिवाइड किया है इसलिए थीटा स्क्वायर / 4 से हमें मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा और ये वाला टर्म हो गया 1 प्लस अंडर रूट cos थीटा, तो ये एक टर्म बच गया। थीटा स्क्वायर से थीटा स्क्वायर कैंसिल, 2 से 4 2 टाइम्स कैंसिल, व्हाट इज लेफ्ट, थीटा टेंड्स टू 0 1 का स्क्वायर 1 / 2 इनटू 1 अपॉन क्या हो जाएगा बताइए, यहां पे 1 प्लस अंडर रूट cos 0, cos 0 कितना होएगा 1, 1 का स्क्वायर रूट 1, तो 1 / 2 इनटू 1 / 2 आंसर क्या हो जाएगा 1 / 4, ये आंसर आएगा।
तो इस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्वेश्चन को इस तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। चलो कुछ और सवाल देखते हैं, ठीक है। और एक मिनट डस्टर ले लो, कुछ और सवाल करते हैं और देखते हैं कि कैसे इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं लिमिट्स को। अगर इस क्वेश्चन को एल हॉस्पिटल रूल से बनाना होता तो कैसे करते, उसी क्वेश्चन को अगर हम दूसरे मेथड से करें, मेथड टू एल हॉस्पिटल रूल से, तो कैसे बन जाता, लिमिट x टेंड्स टू 1 माइनस रूट एक्स अपॉन कॉस इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर। एल हॉस्पिटल रूल से करते, चूंकि ये 0/0 के फॉर्म में है तो हम एल हॉस्पिटल रूल लगा सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। 1 का डेरिवेटिव 0, 1 बाई रूट एक्स का 1/2 रूट एक्स, और कॉस इनवर्स एक्स का होगा 2 कॉस इनवर्स एक्स, पहले पावर क्या करेंगे, अपॉन 1 माइनस रूट अंडर 1 माइनस एक्स स्क्वायर। अब देखिए ये क्वेश्चन, यहाँ पे भी माइनस रह जाएगा, ये माइनस से ये माइनस कट गया और यहाँ पे मिल गया, ये चीज ऊपर चला जाएगा, मिल जाएगा लिमिट x टेंड्स टू 1 अंडर रूट 1 माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन 2 इंटू 2 4 रूट एक्स इंटू कॉस इनवर्स एक्स। अब देखो अभी भी ये 0/0 के फॉर्म से भागा नहीं है, तो हमें दोबारा एल हॉस्पिटल रूल लगाना पड़ेगा, लिमिट x टेंड्स टू 1। अब ऊपर वाले का फिर डेरिवेटिव करेंगे तो 1 माइनस एक्स स्क्वायर, फिर एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव करूंगा तो माइनस 2x डिवाइडेड बाय, यहां पे क्या लगेगा, प्रोडक्ट रूल लगेगा, 4 इंटू रूट एक्स कॉस इनवर्स एक्स का माइनस 1 अपॉन 1 माइनस एक्स स्क्वायर प्लस 4 इंटू रूट एक्स का 1/2 रूट एक्स, ठीक है, और कॉस इनवर्स एक्स एज इट इज। अब ऐसे करने से ये 2 से 2 कैंसिल हो गया, यहां पे बच गया लिमिट x टेंड्स टू 1 माइनस एक्स ऊपर में है ना अपॉन रूट अंडर 1 माइनस एक्स स्क्वायर, नीचे में है माइनस 4x 4 रूट एक्स अपॉन रूट अंडर 1 माइनस एक्स स्क्वायर प्लस यहां पे 2 से कट जाएगा 2 कॉस इनवर्स एक्स अपॉन रूट अंडर 1 माइनस रूट अंडर एक्स। रूट अंडर 1 माइनस एक्स स्क्वायर से अगर हम डिवाइड कर दें तो यहाँ पे रूट अंडर 1 माइनस एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, ठीक है, यहाँ पे अगर हम डिवाइड कर दें ऊपर नीचे से तो यहाँ क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई। तो ये हो जाएगा लिमिट x टेंड्स टू 0 माइनस एक्स रूट माइनस एक्स अपॉन माइनस 4 रूट एक्स प्लस 2 कॉस इनवर्स रूट एक्स अंडर रूट 1 माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन रूट एक्स। रूट एक्स एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स, और पूरे का डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, रूट एक्स, जो ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब एक्स अगर कॉमन ले लिया जाए, ठीक है, अभी भी ये 0/0 का फॉर्म में है और ये फॉर्म लगातार अभी भी बना हुआ है, इसका मतलब है कि एक बार और करना पड़ेगा तब जाकर के ये बात बनेगी, या एक से डिवाइड करें तब जाके बात बनेगी। अगर माइनस से हम कॉमन लेके काट दें यहां से तो क्या होगा, ये माइनस कॉमन लेके काटने के बाद यहां से एक से एक्स डिवाइड हो जाएगा, पूरे का ये क्या था, स्क्वायर रूट एक्स था, ये एक से एक्स कट जाएगा तो यहाँ क्या बच जाएगा ऊपर में, 1, रूट एक्स से डिवाइड कर दूंगा तो ये पूरा चीज इसके साथ आ जाएगा और यहाँ पे 1/4 बच जाएगा। लेकिन ये लंबा प्रोसेस है, बहुत ही लंबा प्रोसेस है, माइनस कॉमन ले लिया एक से एक्स कट जाएगा, 1/4 आएगा, रूट एक्स आकर के इसके साथ माइनस हो जाएगा, या यहाँ पे फिर आपको एक्स इज इक्वल टू साइन थीटा या कॉस थीटा पुट करना पड़ेगा, तब जाके क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो दैट विल टेक टू मच प्रोसेस टू डू दिस, बहुत लंबा होगा, इसलिए आपको सलाह दी जाती है कि एल हॉस्पिटल रूल हमेशा नहीं करते, कई बार आपको दूसरे दूसरे तरीके जो है वो कामयाब हो जाते हैं और जल्दी से सॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो आई होप कि आप इस सब इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को कैसे डील करेंगे, इस दो फॉर्मूले के सहारे आप क्वेश्चंस को डील कर सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। That's all. I hope so कि आपको ये समझ में आ गया होगा, अगली क्लास में फिर हम बात करेंगे, ठीक है, थैंक यू।